कंबर के इलाके नसीराबाद में सैलाब से मुतासरा 36 जोड़ों की शादी की इज्तिमाई तकरीब का इनेकाद किया गया। ज़राए के मुताबिक सैलाब मुतासरा जोड़ों का ताल्लुक गाजी, खावड़, नसीराबाद और वारा से है, जिनकी शादी की तकरीब में इनके अजीज़ व अकारिब ने भी शिरकत की। समाजी तंजीम की जानिब से दुल्हनों को 1-1 लाख रुपए का जहेज भी दिया गया।